اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم چیف سیکرٹری بلوچستان ڈی جی نیب بلوچستان وائس چانسلر آئی جی پولیس میڈم فاطمہ اقبال بیوروکریٹس سول سروینٹس پارٹیسپینٹس میڈیا خواتین و حضرات السلام علیکم بڑا ایک خیر اینٹی کرپشن اپنے لحاظ سے ایک بہت بڑا ڈے ڈیفینیٹلی ہم مناتے ہیں اور مجھے لگتا ہے ہم شاید بناسل قوم ایک تہواری قوم بن گئے ہیں کہ بس دن ہم بناتے ہیں بہت اچھا اور اس دن ہمیں ریلیجسلی بھی ہم ایسے کہ دین کے ریلیجس کے تہوار ہیں ہمیں یاد دین بھی آ جاتا ہے پھر ہم ایک پریکٹس میں چلے جاتے ہیں 14 اگست پہ ہم اچھے پاکستانی بن جاتے ہیں آج کے دن ہمیں اینٹی کرپشن کے حوالے سے تھوڑی بہت ہماری مائنڈ سیٹ ہے وہ بھی کام کرنے زیادہ لگ جاتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ان کی جو یوم پیدائش ہے تو ہمیں سنت رسول میں بھی ایک جذبہ آ جاتا ہے اسی طرح عاشور کے دن آتے ہیں تو ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خاندان کے تھے ان کی قربانیاں اس دن پھر زیادہ ہمیں محسوس ہوتی ہیں سو شاید ہم ایز اے نیشن ان ڈیز کیلنڈرز میں بٹ گئے ہیں اور ٹوٹیلٹی میں ہم اس میں سے بالکل گم ہو گئے اور یہی پریکٹس شاید دیکھا دیکھی میں ہمیں بے حس بھی کرتی جا رہی ہے کہ میں آج یہاں پہ اینٹی کرپشن کے حوالے سے ساری باتیں بھی کروں لیکن میں اس کو پریکٹس نہ کروں میں اس پہ تقریر تو بڑی اچھی کر لوں لیکن پریکٹیکلی ہم اس پہ کچھ کام نہیں کر رہے ہوں اور ایسی ساری بہت ساری چیزیں ہیں تو پھر بے معنی رہ جاتی ہیں یس اوکیشن از گڈ کہ یہ اوکیشن ہمیں یاد دلائے گا شاید ایسا فورم نہیں ہوگا ہو سکتا ہے اس فورم کے پارٹیسپینٹس یا بیٹھنے والے ہم میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہوں جو چیزیں سن رہے ہوں شاید ہماری زندگی میں کوئی فرق آ جائے ممکن ہے اسی لیے ہم اس پریکٹس کو کبھی چھوڑتے نہیں بٹ ناؤ وی ہیو ٹو گو فردر دین دس کہ ہم ان چیزوں کو ابھی بہتر کرنے کی طرف جائیں ہم پولیو ڈے مناتے ہیں ہم پی ڈبلیو ڈیز کا ڈے مناتے ہیں ہم کشمیر ڈے بھی مناتے ہیں ڈیفینس ڈے بھی مناتے ہیں سو جیسے میں نے آپ کو یہ سیریمونیل ڈیز بن گئے ہیں اینڈ لیٹس ہوپ ان سیریمونیل ڈیز کے اندر ابھی تھوڑی بہت جان بھی آنی چاہیے ایک اسپرٹ آنا چاہیے کہ اس کا ایک رزلٹ بھی ہم ساتھ ساتھ دیکھیں میں کچھ دن پہلے پرسنز وتھ ڈسیبلٹیز کا آپ کو پتا ہے دن بنایا گیا If I'm not wrong, 3rd of December. اور وہاں سے اس کرپشن کو میں آپ کے تھوڑا بہت ریلیٹ کروں گا کہ وہاں پیپل وتھ ڈسیبلٹی کو عموماً یہ دیکھا جاتا ہے کہ جی یہ ڈسیبل لوگ ہیں اسپیشل لوگ ہیں نام بھی ان کے چینج ہوتے رہتے ہیں یہ وہ شخص ہیں جو کوئی پاؤں سے معذور ہے کوئی ہاتھ سے معذور ہے کوئی ذہنی توازن سے بہت ساری چیزوں سے کہیں نہ کہیں اس کے اندر کوئی ڈیفیشنسی ہے تو ہم نے اس کو ایک نام دے دیا ہے لیکن اس سارے ایپیسوڈ میں ہم اس بات کو کبھی نہیں لاتے کہ چلے ٹھیک ہے ان کے اندر تو ایک فزیکل ڈیفیشنسی ہے اور قدرتی ہے خود پیدا نہیں کیا ہے لیکن کسی انسان کے اندر ذہنی طور پہ جو کمزوریاں ہیں اس کو ہم کوئی نام نہیں دیتے تھوڑا بہت ہم کرپشن کا نام دے دیتے ہیں یا بدعنوان یا کچھ چیزیں لیکن زیادہ تر ہمارا فوکس نہیں رہتا اور میرے خیال سے ایک انسان جو ذہنی طور پہ اگر مفلوج ہے مورل گراؤنڈس کے اوپر وہ شاید اس شخص سے زیادہ مفلوج ہے جو شاید جسمانی طور پہ ہے کیونکہ اس کے پاس تو آپشن نہیں ہے اس کے پاس آپشن ہے اپنے آپ کو بہتر کرنے کا سو دونوں کو اگر آپ دیکھیں تو اس کی کیٹیگرائزیشن میں بھی 3-4 چیزیں آتی ہیں جو اس کو ایک لیبل دیتی ہیں ہم کرپشن میں نیب بھی یہاں بیٹھی ہے اینٹی کرپشن کے ادارے بھی ہیں پولیس ہے گورنمنٹ بھی ہے ہم فائنینشیل کرپشن میں اتنا فوکس ہم نے ساری چیزوں کو کر دیا کہ آپ ہمیں فائنینشیل کے علاوہ کوئی اور کرپشن نظر نہیں آتی ہمیں انفیشینسی کرپشن نہیں نظر آتی ہمیں رانگ ڈیسیجنز کرپشن نظر نہیں آتی ہمیں ڈیلے آف ڈیسیجنز کرپشن نظر نہیں آتی ہمیں انجسٹس کرپشن نظر نہیں آتی ہمیں اداروں کے اندر صحیح پروموشنز غلط پروموشنز کرپشنز نظر نہیں آتی
हमें किसी आदमी को सही अहल जगह पे बिठाना और नहीं बिठाना करप्शन नज़र नहीं आती. सो व्हाई इज करप्शन जस्ट अ फाइनेंशियल वर्ड विच हैज रिमेन्ड इन आवर सोसाइटी एंड इवन इदारों के साथ भी. और बड़ा उसके रेफरेंस एक डीजी साहब ने बड़ा अच्छा दिया, मैं उसको थोड़ा कोरिलेट करूँगा क्योंकि एक बड़ा ओपन, हमें जब तक हम खुल के बात नहीं करेंगे ना इस सोसाइटी में चीज़ें बेहतर भी नहीं हो सकती. मैं आगे एक तकरीर पढ़ लूँ जो लिखी भी दी है मेरे पास, मैं आराम से आपके लिए पढ़ सकता हूँ, लेकिन वो एक मेरे एक स्टाफ ऑफिसर ने लिखा होगा, उसके जहन में जो करप्शन आया है तो हमने पढ़ दिया, आपने सुन लिया और आपको भी दिल में पता है कि जी ये घंटा किस तरह गुजर जाए जाके फिर चाय शाय पिए और इस प्रोग्राम से भी फारिग हो. मैं रिकॉर्डिंग की बात करता चलूँगा कि वहाँ पर दो चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग है रिकॉर्डिंग में. कुछ ने कहा पिछलों ने अच्छा डिसीजन किया, कुछ ने कहा अब वालों ने अच्छा डिसीजन किया. इसका फैसला कौन करेगा? एक गवर्नमेंट थी जिसने रेकोडेक दिया, एक गवर्नमेंट थी जिसने रेकोडेक कैंसिल किया, एक गवर्नमेंट है जो उसको अभी भुगत रही है. $7 अरब पाकिस्तान नहीं बल्कि बलूचिस्तान को पे इसलिए करने पड़ रहे हैं कि उसमें डीजी साहब करप्शन का आंसर फाइनेंशियल अपनी जगह, अ रॉन्ग डिसीजन. हमें ये $7 अरब इसलिए नहीं देने पड़े कि किसी ने थोड़ी बहुत कमीशन खाई या किसी ने कुछ पैसे बनाए, किसी ने एंटाफेगस्टा के साथ कुछ मरात लिए, सारी चीज़ें ली, इसलिए हमें $7 अरब देने पड़ रहे. हमें $7 अरब इस कॉम को इसलिए देने पड़ेंगे क्योंकि हम ये भूल गए कैंसिलेशन के वक्त कि हमारा पाकिस्तान का ऑस्ट्रेलिया के साथ एक बायलैटरल ट्रीटी है और उस बायलैटरल ट्रीटी के अगेंस्ट अगर हम कोई डिसीजन करेंगे तो वो आइसोलेशन में नहीं होगा, वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाके चैलेंज होगा. और वो जब चैलेंज होगा तो वहाँ दुनिया का एक ट्रांसपेरेंट या नॉन ट्रांसपेरेंट भी आप समझ लें एक सिस्टम मौजूद है जो आपका फैसला देगी, जो फैसला आपके ऊपर आ गया. नाउ Which decision was good or wrong or better? ये वक्त आके डिसाइड करेगा. तो हमें सिर्फ ये जो हम अपना पूरा एक फोकस फाइनेंस इज अ रिजल्ट ऑफ मॉरल गवर्नेंस एंड अदर करप्शंस, ये उसका एक लास्ट आखिर सोल्यूशन आए उस पर बात आती है. करप्शन के बहुत सारे स्टेप्स हैं जो उससे बहुत पहले हैं. आप किसी शख्स को गलत पब्लिक सर्विस कमीशन में अगर भर्ती कर लें उसको आप क्या कहेंगे? आपने अपनी किसी बिड के अंदर किसी कंपनी को टेक्निकल बेसिस पे अच्छे पॉइंट दिए, आप उसको क्या कहेंगे? आप RFP को डिज़ाइन करके किसी फर्म के लिए बनाते हैं, आप उसको क्या कहेंगे? आप किसी शख्स को किसी पोस्ट पे इसलिए ले जाते हैं कि आपने उससे कुछ डिसीजंस करवाने, आप उसको क्या कहेंगे? लेकिन हम इस पर कभी भी कोई काम नहीं करते. हम बिल्कुल तैयार रहते हैं कि जहाँ एक फाइनेंशियल आंसर हमें नज़र आए तो हम वहाँ जाके पहुँच जाएं. आई फील जिस दिन आपने इस फाइनेंशियल से बाद में इससे पहले अगर कुछ स्टेप लेने अगर हमने स्टार्ट कर दिए, आप यकीन करें आपकी करप्शन में 70% खुद कमी आ जाएगी फाइनेंशियल में. अब मिसाल की बात है, हम एक कॉन्ट्रैक्टर को कहते हैं कि जी इस कॉन्ट्रैक्टर ने रोड गलत बनाया, जी ये तो 10 साल पुराना रोड है. कॉन्ट्रैक्टर किधर है? जी कॉन्ट्रैक्टर फिलहाल इंक्वायरी करें, जी बंद कर दिया, ब्लैकलिस्ट कर दिया. अब उस कॉन्ट्रैक्टर की भी कोई बात नहीं सुन रहा, तो कहीं से उसको एक्सेस आपके पास मेरे पास मिल गया, वो कहते जी मेरी भी कुछ बात सुन लें, जी आप बताएं आपकी क्या बात है. वो कहते जी आपने मुझे कॉन्ट्रैक्ट दिया था 8 साल पहले. जी बिल्कुल, 10 करोड़ की स्कीम थी और आपने 50 लाख की लोकेशन रखी और आपने टेंडर कर दिया. 50 लाख की एलोकेशन में मुझे वर्क अवार्डेड हो गया है. अब 50 लाख एक साल के लिए मैं किस तरह इस्तेमाल करूंगा इस 10 करोड़ के काम के लिए? मुझे लेबर भी लानी है, मुझे मशीनरी भी लानी है, मुझे मोबिलाइज भी करना है, मुझे सब कुछ करना है, और ये कोई गारंटी नहीं है कि 50 लाख ही रहेगा या आगे बढ़ेगा या कम होगा. वो कॉन्ट्रैक्टर और वो काम एक सियासी चीज़ के अंदर भी आ जाता है और लोग कहते हैं जी ये काम करवाना ही नहीं है. तो एक चीफ मिनिस्टर और एक प्लानिंग डिपार्टमेंट डिसाइड करते हैं कि जी अब इसकी एलोकेशन बढ़ानी ही नहीं है, इस काम को भी आगे नहीं बढ़ाना, और अगर इसको देना है तो बस साल में हर साल 50-50 लाख देते रहेंगे. उसने 10 साल गुजार लिए,
उसकी टोटल एलोकेशन 10 करोड़ में से उसको 10 करोड़ में से 2 करोड़ मिली है, लेकिन मेरे और आपकी नज़र में वो ब्लैकलिस्ट कॉन्ट्रैक्टर है। अब वो भुगत रहा है, वो भुगत इसलिए रहा कि उसका कसूर है, वो भुगत इसलिए कि आपने उसको सिस्टम ऐसा दिया हुआ है कि या तो वो काम नहीं करे, या काम से भाग जाए, या कोई और रास्ता अपनाए। बट इसके ऊपर कोई इंक्वायरीज नहीं होती। हमारी इंक्वायरी ये होगी कि फाइनेंशियली वहाँ क्या गड़बड़ हुई है, या हुई है नहीं हुई है, उसको जाके हम पकड़ेंगे। हमें एक कौम के न्याज से एक चीज़ ज़रा देखना चाहिए कि एक नेशन के अंदर करप्शन पैदा किस तरह होती है, और जिस कौम के अंदर इनजस्टिस सिस्टम आ जाता है, आप करप्शन उस कौम से नहीं निकाल सकते। मैं और आप अपने जितने सेमिनार कर लें, मैं और आप अपनी जितनी मेहनत कर लें, इनजस्टिस जस्टिस जहाँ प्रिवेल नहीं करता, वहाँ कुछ भी नहीं होता। बेसिक एक नेचर का भी एक तरीका है। और जस्टिस के पहलू में फिर बहुत सारी चीज़ें आती हैं कि गवर्नमेंट ने किस तरह का निज़ाम अपनी कौम को देना है, और उसके बेसिस पे क्या अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। हम क्यों इस बात को अपने सहाबा कराम से और अपने दीन से भूल जाते हैं कि खुलफाए राशिदीन के दौर में ये भी बात थी कि उन्होंने कहा था कि अगर एक कुत्ता भी भूखा मर जाए तो सवाल होगा हुक्मरान से, वाय आप अपनी सोसाइटी में अगर लोगों को कोई सर्विस ना दें, पानी नहीं है, बिजली नहीं है, रोड नहीं है, सेहत नहीं है, स्कूल नहीं है, काम नहीं है, कारोबार नहीं है, ये कौम क्या करेगी? तो आप उसको उस रास्ते पे डाल रहे हैं कि गलत करो, बिकॉज यू हैव टू सर्वाइव। ठीक है, बहुत सारे लोग 5% ईमानदार आपको मिल जाएंगे, वो 5% भी ईमानदारी से निकलेंगे जब उसका बेटा, उसकी बीवी, उसका बच्चा भूख से मर रहा होगा, किसी थाने में बंद होगा, किसी किडनैपिंग में होगा, उसको सहूलत नहीं मिली होगी, वो बेरोज़गारी से साइकोलॉजिकली मेंटल हो गया है, और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें, तो आप किसको कसूरवार ठहराएंगे? उस शख्स को? तो ये बहुत ज़रूरी है कि सिस्टम और गवर्नेंस एंड गवर्नमेंट और मैकेनिज्म ने हर वो चीज़ पे काम भी करना है जिसकी वजह से कम अज़ कम हम किसी को करप्शन का बहाना भी ना दें। फजील साहब ने अपनी बात ठीक की किसी हद तक कि बहुत सारे लोगों की तनख्वाहें बहुत अच्छी हैं, लेकिन आप हमारी सोसाइटी में देख लें, आज की तनख्वाह में आप में से कौन आईफोन ले सकता है? मेरे पास भी आईफोन है, मेरे बच्चों के पास भी है, सबके पास भी, वो आपकी सोसाइटी का एक नीड बन गया। नहीं है तो स्मार्टफोन आ गए हैं, चलें उस कीमत के नहीं और कम की हैं। आपने सोशलाइजिंग भी करनी है, आपने एक लिविंग भी करनी है, आपने अनवांटेड गैस के बिल भी देने। एक आदमी शरीफ आदमी है, तनख्वाहदार है, लेकिन उसका SSGC वाले, SNGPL वाले मीटर ठीक नहीं कर रहे, उसके पास हर महीने का 60,000-70,000 का बिल आ रहा है, और वो पिछले 2 साल से रो रहा है, लेकिन उसका मसला कोई हल नहीं करो, क्या करेगा? आपके यहाँ ट्रांसफार्मर नहीं लगता जब तक आप किसी को पैसे नहीं देते, आपके पास पानी की लाइन नहीं लगती जब तक आप किसी को पैसे नहीं देते। तो हमारी करप्शन आ गई फाइनेंशियल पे। मुझे बड़ी हैरत होती है कभी कभी कि मैकेनिज्म्स पे हम क्यों नहीं करते अकाउंटेबिलिटी। 8 महीने कोई फाइल में, तो बार बार फजील साहब यहाँ बहुत सारे बैठे हैं, 8 महीने, 6 महीने, 4 महीने, 1 साल, 1.5 साल फाइल अगर किसी के दफ्तर में पड़ी है, नैब उस पर भी किसी को उठाए, एंटी करप्शन उस पर भी किसी को उठाए, मैं और आप 4 सेक्रेटरियों को इसके लिए भी सस्पेंड करें, 4 अफसर को भी करें, ये भी एक करप्शन है, हमारी भी करप्शन हो। लोगों को हम भर्तियाँ करते हैं, कोई क्राइटेरिया नहीं है, सरकार का भी कोई क्राइटेरिया नहीं, गवर्नेंस का तो है ही नहीं, क्योंकि हमने तो वोट लेना है, वोट लेके सरकार में आना है। सरकार का मतलब पावर, पावर का मतलब कंट्रोल, पुलिस कंट्रोल, DC कंट्रोल, सिस्टम कंट्रोल। सो वी आर इन अ वेरी बैड सिचुएशन। ये कोई नॉर्मल हालात पाकिस्तान के जैसे हैं, ये कोई दुनिया में ऐसे, ये सिर्फ अफ्रीकन कुछ मुल्कों में रह गया है, बाकी दुनिया में आपको नहीं मिलेगा। हाँ, फाइनेंशियल करप्शन दुनिया में भी है, मॉरल भी है, इंस्टीट्यूशनल भी है, सब कुछ है, लेकिन वो एक काम कम अज़ कम नहीं करते, वो अपने सिस्टम्स को तबाह नहीं करते जो हम करते हैं। वो अगर रोड की करप्शन करेंगे तो रोड ठीक होगा, मैकेनिज्म डिफरेंट होगा, बिल्डिंग ठीक होगी, सर्विस ठीक होगी, डॉक्टर ठीक होगा, टीचर सही भर्ती होगा,
करप्शन होगा कहीं ना कहीं फाइनेंशियल या किसी को फायदा देने का, लेकिन सिस्टम को कोलैप्स नहीं कर दे, हम सिस्टम को कोलैप्स कर दें कि हमारे पीएसडीपी ऐसी बने कि जैसे आप ग्राउंड पे जा रहे हैं कि 100% जो फज है बिल्कुल हुए, बहुत सारे स्कीमों पे तो कोई गया भी नहीं होगा, हमें उन स्कीमों के बारे में पता भी नहीं है। सो एज अ नेशन अगर हमने सर्वाइव करना है तो हमें इन सारे फैक्टर्स को आइसोलेशन में एड्रेस नहीं करना है, एज ए कलेक्टिव करना है, और उसके अंदर फिर आप गवर्नेंस भी ठीक करें, आप अपनी एक नेशनल एथिक्स भी ठीक करें, आप अपना एजुकेशन सिस्टम भी ठीक करें, आप अपना कल्चरल सिस्टम भी ठीक करें, आप अपना डेली लाइफ का मैकेनिज्म को भी बेहतर करें, आप अपना जुडिशरी जस्टिस सिस्टम भी ठीक करें, नैब का भी करें, गवर्नमेंट का भी करें, पॉलिटिकल भी करें, वोट का भी करें। मुझे बड़ी हैरत हुई, अभी यूएस का मैं वोटिंग सिस्टम देख रहा था ये सारे इलेक्शन में, इट वॉज अमेजिंग, पूरे यूनाइटेड स्टेट्स में हर सूबा अपना इलेक्शन की उसकी अपनी पॉलिसी है, वो पाबंदी है फेडरल पॉलिसी पे, वो अपने जिस तरह करा ले। तो उनके एक स्टेट में बड़े मज़े की चीज़ थी कि जो डिफॉल्टर थे गवर्नमेंट ड्यूज के, उनके वोटिंग राइट्स उन्होंने ख़त्म कर दिए थे कि आप जब तक वोटिंग राइट्स नहीं क्लियर करेंगे पैसे अपने जाके, गवर्नमेंट के ड्यूज आप वोट नहीं दे सकते। और इसी तरह कुछ के उन्होंने और रखे हैं, कुछ के उन्होंने और रखे हुए हैं, तो उन्हें कुछ बेंचमार्क्स रखे हुए हैं। मेरा और आपके मुल्क में वोट का क्या बैंक है, आप एक बहुत शरीफ आदमी हैं, टैक्स भी देते हैं, सब कुछ देते हैं, मैं एक आदमी हूँ जो ना टैक्स देता हूँ ना कुछ करता हूँ, बदमाशी भी करता हूँ, 4 केसेस भी मुझ पर हैं, लैंड ग्रैबिंग भी करता हूँ, मेरा और आपका वोट बराबर है। तो मेरे लिए, फजील साहब के लिए जो सियासत में अगर खड़े हैं, आपका वोट मेरा वोट बराबर है, उनके लिए कोई फ़र्क नहीं है। और अगर मेरे जैसों की तादाद बढ़ जाए तो वो क्या करेंगे, और मेरे जैसों की तादाद जब बढ़ जाएगी तो मैं फिर फजील साहब से क्या काम करवाऊँगा, मैंने जाके कोई नमाजें तो नहीं पढ़वानी है, खैरात या ज़कात तो नहीं करवाना है, मैंने तो फिर वो काम कराना है जो मेरे बेनिफिट के लिए होगा, वो अफसर लाऊंगा जो मेरे काम को सही करेंगे, वो काम वो करूंगा जो फाइनेंशियल बेनिफिट मुझे देंगे। तो हमारे सिस्टम में हर जगह जहां आप उंगली डालेंगे या जहां उंगली रखेंगे वहां आपको फील आएगा कि ये अंदर से खोखला हो गया है, और जब तक आप रिफॉर्म्स नहीं लाते आप चीज़ों को बेहतर नहीं कर सकते। You have to keep bringing your reforms in every sector, चाहे वो governance हो, financial हो, moral हो, ये सारी चीज़ें हों। अब इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो what I feel के हम एक compromising nation बन गए, literally, just compromise। इस कमरे में मेरा ख्याल एक भी बंदा ऐसा नहीं होगा जो influence नहीं होता, एक भी नहीं होगा, बल्कि हमारे मुल्क में भी कोई नहीं है। डिपेंड करता है कि इन्फ्लुएंस कौन कर रहा है, पैसा कर रहा है, रिश्तेदार कर रहे हैं, बच्चे कर रहे हैं, माँ बाप कर रहे हैं, दोस्त कर रहे हैं, काम कर रहा है, फेयर कर रहा है, बदमाशी कर रही है, सोसाइटी कर रही है, मजबूरी कर रही है, इन्फ्लुएंस मैं और आप बहुत होते हैं आजकल। और जब से माशाल्लाह ये फ़ोन आया है तो इन्फ्लुएंस का लेवल और बढ़ गया। आप में से कोई अपना चपरासी, ड्राइवर, PN तब्दील करके दिखाए ज़रा, 6 तो आपके रिश्तेदार आपको फ़ोन करेंगे, फिर आपके घर वाले भी करेंगे, फिर आपके दोस्त भी करेंगे, तो आप हाथ जोड़ के उस PN से भी माफ़ी मांग लेंगे, पता नहीं इसको मैंने क्यों निकाला, क्योंकि कोई ना कोई आपको ज़रूर इन्फ्लुएंस कर सकता है जिसको आप ना नहीं कह सकते। वो आपकी माँ हो सकती है, वो सादगी में शायद आपको इस तरह इन्फ्लुएंस करेगी कि आप मजबूर हो जाएंगे कि बेटा गरीब आदमी है, बच्चे उसके घर में स्कूल नहीं जा सकते, तुमने हटा दिए, आप अब क्या समझाएंगे अपनी मदर को कि जी ये सुबह ड्यूटी पे सही नहीं आता, इसको लेटर सही लिखना नहीं आता, क्योंकि वो एक माँ है, उसके सामने उसके बच्चे हैं। वो आदमी बड़ा स्मार्ट है, उसने माँ को पकड़ लिया क्योंकि फजील साहब ने वालदा के अलावा किसी की बात सुननी नहीं। या बहुत सारे लोग दूसरों को इन्फ्लुएंस करते हैं, और एक बिला वजह के सिफारिशी नेशन हम बन गए, बिला वजह के, जिसे मैं कहता हूँ फी सबीलिल्लाह सिफारिश करनी। जैसे मेरे पास उस 2 दिन पहले कोई आया कि जो बाहर गेट पे कोई खड़ा हुआ उसको आपसे काम, मैंने कहा कौन है, कहते मैं तो नहीं जानता, मैंने कहा आप नहीं जानते लेकिन आप ला रहे हैं, बस जब सब देख लें कोई अगर मसला उसका होगा, वाह लाइक आप हर आदमी अपना काम करें। इर अच्छा लोगों को जब होप मिलती है वो सिर्फ आपको अपना काम नहीं बता रहे, वो आप जैसे 20 को भी बता चुके हैं फ़ोन पर,
कहीं ना कहीं से तो एक काम हो जाएगा जी, यहाँ ट्रांसफ़र करवा दें जी, ये बड़े सख्त ऑफिसर है, नहीं करेंगे। अच्छा सर आप देख लीजिएगा, आप देख लीजिए, वो सबको बताता जा रहा है। या तो कम से कम सिफारिश में भी थोड़ी सदाकत हो तो एक ही को बोलें। उसका इंटरेस्ट आप में किसी में की नहीं है, उसका इंटरेस्ट अपने काम में है, चाहे जो भी करा लें। और हम ओन कर रहे हैं माशाल्लाह, क्योंकि मैं इसीलिए उसकी सिफारिश ले रहा हूँ कि मुझे पता है मुझे शायद कल इससे भी कोई काम पड़ेगा। आज सेक्रेटरी साहब OSD हैं लेकिन कल सीट पे हो सकते हैं, तो वो कहते हैं जी थोड़ा बहुत इनकी भी सुन लें, थोड़ा बहुत हम भी रख रखाव रखते हैं। आज एक पुलिस वाला शायद थाने के इंचार्ज नहीं लेकिन कल बन सकता है। और हमारे पिछले 20-25-30 सालों में हमने देखा है नया भाई एक टाइम बड़ा अच्छा काम किया, लोग खौफजदा हुए, आज नहीं है। उसकी वजह होगी क्यों लोग कहते हैं जी प्ली बार्गेन है, निकल जाएंगे, पैसे ही देने हैं, जो मैंने खाया मैं उसका 1% दे दूंगा, मैं फारिग हूँ, कोर्ट में चले जाएंगे कोई बात नहीं, वकला हमारे पास सीनियर बड़े बड़े हैं, बड़ी फीस वाले हैं, 5 साल का केस 15 पे ले जाएंगे, 15 साल लड़ते रहेंगे, जो अगला खुद ही बेजार आ जाएगा, बोलेगा जी बार बह के कोई रास्ता निकालें, आर्बिट्रेशन करते हैं या मीडिएटर किसी को रख लेते हैं। सो वी ऑल आर लिविंग डे टू डे, परमानेंट सिस्टम्स हमारे नहीं हैं, परमानेंट पॉलिसीज नहीं हैं, परमानेंट मैकेनिज्म्स नहीं हैं, कभी उस पर इन्वेस्ट ही नहीं किया है। डीजी साहब सही कह रहे थे, मैं कहता हूँ बलूचिस्तान में जो सबसे वर्स्ट डिपार्टमेंट एक है वो हेल्थ है, सबसे वर्स्ट। और शायद आपने अभी तक उसकी स्क्रीन स्क्रैच की है, उसके नीचे अगर जाएं तो बहुत डीप जाता है, लेकिन एक दिन में नहीं बना, 30-40 साल लगे। दवाई में करप्शन, प्रैक्टिस में करप्शन, फैसिलिटी में करप्शन, मेडिसिन में है, पॉलिसी में है, इन्फ्लुएंस में है, हर चीज़ में। और इन्फ्लुएंस कौन करता है इन सीटों पे? मेरे ख्याल जिन भूत तो नहीं बैठे हुए, मैं और आप बैठे हैं, इन सोसाइटी के लोग इन पोस्टों पे, हम इन वर्दियों के अंदर, इन इदारों के अंदर, इन सब में एज अ ह्यूमन हम बैठे हैं। और जिस सोसाइटी के अंदर कैरेट एंड स्टिक का फॉर्मूला दीनी हवाले से नहीं होगा, जो हमारा दीन हमें सिखा के गया है, यू कैन नॉट इम्प्रूव। आपके ख्याल वेस्ट आज सऊदी अरेबिया, मिडल ईस्ट, अमेरिका, यूरोप ये स्टेबल क्यों है? कि इनके लोग बड़े अच्छे हैं? वहाँ सिर्फ एक चीज़ का फेयर है, दैट्स फेयर ऑफ लॉ। ये फेयर ऑफ लॉ जो है ना, ये आपको चीज़ों में खड़ी करती है। और जिस दिन इस फेयर ऑफ लॉ से आप हट जाते हैं, फिर दुनिया का कोई भी निज़ाम कोई फॉलो नहीं करता। अभी आपने देखा होगा राइट्स हुए थे US में, प्राइवेट मिलिशियाज US में स्टेट्स में निकल आए बंदूकों के साथ, स्टेट ने कुछ नहीं किया, उन्होंने लॉ अपने हाथ में ले लिया, कहते जी करेंगे हम भी आपके साथ लड़ेंगे, तो कहाँ गया उसका जस्टिस, कहाँ गया उसका सिस्टम? तो हमें अपने मुल्क में जब तक रूल ऑफ लॉ, जुडिशरी या बाकी मैकेनिज्म से इंसाफ से नहीं मिलेगा लोगों को, चीज़ों को बहुत टाइम है। मॉरली 2%, 3% रोल बहुत अच्छे होंगे, जिनका एक कॉन्शियस अंदर के एक जिंदा है, जिनको बार बार खौफ भी आता है कि ठीक है जी मैंने भूखी सूखी गुजारनी और कयामत के दिन या कम से कम अपनी नज़र में अपना जवाब देना है, बाकी लोग मजबूर हैं। और मैं आपको बताऊँ, अभी पाकिस्तान में 60-70% तो लोग ज़हनी मरीज बन चुके हैं। यू कैन नॉट ब्लेम देम, यू कैन नॉट ब्लेम योर सोसाइटी व्हेन यू आर नॉट गिविंग देम एनीथिंग। ये कहीं का इंसाफ नहीं है। वो जैसे मुझे किसी ने बोला कि स्टेट का एक कॉन्ट्रैक्चुअल एग्रीमेंट होता है लोगों के साथ, मैं तुम्हें पानी दूंगा, सेहत दूंगा, बिजली दूंगा, सिक्योरिटी दूंगा, जस्टिस दूंगा, रोज़गार दूंगा, तुम्हारे ऊपर प्रॉब्लम आएगी उसको सॉल्व करूंगा, अर्थक्वेक आएगी सबसे पहले तुम्हें सेव करूंगा, तुम्हारा घर टूटेगा उसको बना के दूंगा, तुम्हें डाकू चोर इन सब चीज़ों से बचाऊंगा। ये स्टेट का एक सोशल एग्रीमेंट है पब्लिक के साथ। आप और मैं यहाँ बैठे हैं, हम उस ऑब्लिगेशन को कितना फुलफिल कर रहे हैं? एक सवाल आप करें, मैं और आप तो बड़ी सोसाइटी के अच्छे लोग हैं, एक उस शख्स से पूछें जो किसी मोहल्ले में रहता है जहाँ ना ब्लैकटॉप रोड है, ना सीवरेज है, ना वहाँ पे बिजली है, गली पानी से भरा हुआ है, रात को बिजली नहीं है, मच्छर पूरे रात सोने नहीं छोड़ते, भूख अलग, बच्चों का रोना अलग, स्कूल नहीं। वो एक इंडिविजुअल आदमी अगर एक छोटा सा मुलाजिम है, वो किस तरह, ही इज़ नॉट नॉर्मल। और हम उससे तवक्को करें कि वो नॉर्मल काम करे और फिर बड़े पाइस लेवल के स्टेप्स ले, वेरी डिफ़िकल्ट।
सो द ओनली थिंग आई थिंक सो जो हमारे समाजरे को चेंज कर सकती है, जो मैं अपने लिहाज से फील करता हूँ, कम से कम एक ढाई साल का अरसा मुझे एज ए प्रोविंशियल गवर्नमेंट में हुआ है, तकरीबन 8 साल 9 साल मैंने एज ए डिस्ट्रिक्ट नाजिम काम किया है, फेडरल गवर्नमेंट में 4 साढ़े 4 साल वहाँ किया है. जब तक आप अपने सिस्टम्स को बेटर नहीं करेंगे, जब तक आप अपने ग्रेस एरियाज को आस्ते आस्ते बाहर नहीं निकालेंगे, जब तक आप एक मॉनिटरिंग, ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी इन ऑल एस्पेक्ट, नॉट ओनली फाइनेंशियल, ऑल एस्पेक्ट्स, उन सब को मॉनिटर और अकाउंटेबल नहीं करेंगे, बहुत मुश्किल है. फाइनेंशियली आप सिर्फ 5% लोग अपने फाइनेंशियल करप्शन शो करते हैं. मैं और आप सिस्टम के तहत अगर पकड़ना भी चाहें बहुत मुश्किल है, लेकिन आपने अगर प्रोसीजर्स को पकड़ लिया और प्रोसीजर्स पे अगर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने दिया, ऑटोमेटिकली आपकी करप्शन ख़त्म होगी. मुझसे किसी ने, हालांकि बड़ा ओपन फोरम है, इसको कोट करना भी एज ए रिस्पॉन्सिबल पर्सन अलग है, लेकिन ऑफ मैं आपसे सिर्फ जिक्र करना चाहूँ, मुझे किसी ने ये बड़ा एक सवाल किया था कि 0% करप्शन हो गई है बलूचिस्तान में जब से आप आए. मैं कह नहीं, तो बोला जी फिर क्या फ़ायदा हो गया, तो आप में और किसी और सीएम में तो क्या फ़र्क है. मैंने कहा वेल मेरी अपनी एक सोच है, आपकी अपनी सोच है. मैंने कहा चले लेट्स से मैं कुछ स्टेप्स आपको बता देता हूँ. एक ऑफिसर है, वो कहीं नौकरी पे लगना चाहता है, और हमारे बलूचिस्तान में जब भी करप्शन आता है तो एक लफ्ज़, एक वर्ड कोई नहीं बोल सकता, वो है एक्सियन. यानी कि सूबे में करप्शन आता है तो पहला नाम ही आता है एक्सियन. एक्सियन CNW, एक्सियन इरीगेशन, एक्सियन फिलां, क्योंकि उसका करप्शन से एक बहुत बड़ा लेन देन है. बाकी DG वगैरह, सेक्रेटरीज वगैरह इतने हमें याद नहीं आते. तो एक एक्सियन अगर कहीं पोस्ट पे लगना चाहता है या उसको ले जाया जाता है, तो माजी में हमने बड़ा देखा है कि वो एक फाइनेंशियल पैकेज ऑफर करता है. उस फाइनेंशियल पैकेज को CM ऑफिस से लेके फिर सेक्रेटरीट एंड देन कंसर्न मिनिस्टर सारे जब ऑन करते हैं, तो सबका एक फाइनेंशियल शेयर होता है उसके अंदर. अब उस एक्सियन को पता है कि जी मैं एक साल तक तो कहीं नहीं गया, क्योंकि मैंने अपनी एडवांस बुकिंग की हुई है और मैंने पैसे दिए और सबको दिए जो मुझे हिला सकते हैं, अनलेस कि कोर्ट का कोई ऑर्डर ना आ जाए या कोई और स्टेप ना हो. पहले तो जब वो अपने जॉब पे जाएगा तो वो सबसे पहले अपनी रिकवरी करता है कि जी मैंने रिकवरी करनी है क्योंकि मैंने पैसे दिए, और रिकवरी के लिए माशाल्लाह वो फिर एक ठेकेदार ढूंढता है. फिर ठेकेदार उसको बताता है कि सर ये 4 स्कीम जो PND ने PSDP में शामिल किए हैं, ये वो है जिनमें बड़ा, जिस फज की बात DG साहब कह रहे हैं कि ये वो फज वाली स्कीमें हैं, यही हमें क्विक रिकवरी दे सकती हैं, क्योंकि ज़िंदगी और मौत का कोई भरोसा नहीं, और हो सकता है ऊपर से ऑर्डर भी चेंज हो जाए, तो पहले 2 महीने में तो आप फ़ौरन रिकवरी कर लें. तो साहब ने 2-3 कॉन्ट्रैक्ट दिए, एक्सियन ने अपनी रिकवरी कर ली. अब वो कहते हैं ठीक है, अब तो रिकवरी हो गई है, अब जो है वो मैं, चूँकि 3 ठेकेदार मुझे ऐसे मिल गए, तो उन्होंने बोला साहब रेस्क्यू तो आपको हमने किए ना, अभी हमें करने दें जो हम करते हैं. वो कहते हैं ठीक है करो, क्योंकि मुझे रेस्क्यू तो तुम लोगों ने नहीं किया, मेरे पास तो पैसे भी नहीं थे. अब वो ठेकेदार पेटी ठेकेदार ढूंढता है, उन पर बेचता है, और उन सबको SDO सबको बताता है कि बस ठीक है इस काम को बस चलाना है. अब आप इमेजिन करें, पैसा भी गया, इन्फ्लुएंस भी आया, काम भी नहीं हुआ, सब चीज़ें ज़ाया गई बिकॉज ऑफ वन डिसीजन. अब वो क्या था कि जब आपने उस एक्सियन की 1 साल की बुकिंग की पैसे लेके, अब फ़र्क क्या है? अब फ़र्क ये है कि आप किसी एक्सियन को लगाते हैं, आप कहते हैं कि आपको हमने इस सीट पे भेजा है जाके काम करें. अब कम से कम वो एक्सियन ये तो उसके जहन में है ना कि यार मैंने रिकवरी नहीं करनी, तो अगर रिकवरी नहीं करनी तो मैंने कोई फज काम भी उस लिहाज तक नहीं करना है ताकि मैं अपने आप को मुफ्त में क्यों फंसाऊं. और तीसरे लेवल पे मैं इस गारंटी पे भी नहीं हूँ कि मैंने कितने अरसे इस सीट पे टिकना है, क्योंकि मैंने तो कोई बुकिंग की नहीं है. तो हो सकता है ये सेक्रेटरी साहब का मूड किसी दिन, या CMIT की टीम की कोई रिपोर्ट, या CM या किसी का किसी दिन कोई मूड ख़राब हुआ तो दूसरे दिन निकाल देंगे. सो देर इज़ नो गारंटी ऑफ लॉन्ग टर्म, देर इज़ नो रिकवरी गारंटी, देर इज़ नथिंग एल्स. एटलीस्ट ये एक्सियन कोई ना कोई अपना काम बेहतर कर सकेगा, और आप उसको फिर एक्सप्लेन भी कर सकते हैं, उसकी इंक्वायरी भी कर सकते हैं.
सो ये चीज़ें जब आप अपनी सोसाइटी में स्टेप बाय स्टेप बहुत सारी चीज़ों को लाते हैं, ये ऑटोमेटिकली इम्प्रूवमेंट लाती है। और मैं समझता हूँ कि इस बलूचिस्तान जैसे डिप्राइव्ड सूबे में जहाँ हर लिहाज से हर किस्म की करप्शन हुई है, इट्स थर्स्टी फॉर वर्क, यानी कि यहाँ आप कुछ कर जाएं, ये इधर बहुत एक कैपेसिटी है कि इधर कुछ ना कुछ आदमी कर जाए तो नज़र भी आएगा। और अगर हम ये 60-70% की डेवलपमेंट और ये तरक्की सिर्फ इन कुछ स्टेप्स से भी ले लें, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट हो सकती है। 100% की मैं बात नहीं कर रहा, इट्स नॉट एन आइडियल सिचुएशन, बट इट्स व्हाट यू आर इन एन एनवायरमेंट एंड यू डू द बेस्ट एंड देन यू डू अनदर बेस्ट, और फिर दूसरे साल तीसरे साल आप उसको और बेहतर करने की कोशिश करते हैं। टाइम ज़रूर लगेगा लेकिन प्रोसेसेस हैं। गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान, यकीनी तौर पे आपके जहन में सवाल भी होगा कि गवर्नमेंट क्या कर रही है इन सब चीज़ों के लिए। तो मुझे याद है हमने तो मेरे ख्याल ये पहली गवर्नमेंट होगी जिसने अपने हाथ आधे नैब के हवाले वैसे कर दिए, एक MOU CMIT के साथ हमने जो साइन किया है। तो ये वो अश्योरिटी है कि जो हम फील करते हैं कि कॉन्फिडेंस है कि यस अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, हर किस्म की होनी चाहिए, जहाँ गलत काम हो रहा है बिल्कुल उसकी होनी चाहिए, क्योंकि ये प्रैक्टिसेस इतने पुराने हो चुके हैं कि लोग अभी भी ये फील में है कि कुछ नहीं होगा, रास्ता मिल जाएगा, निकल आएंगे, बच जाएंगे। लेकिन जिस दिन पता चलेगा कि नहीं अब कोई रास्ता नहीं है, वो दिन आपकी सक्सेस का स्टोरी का पहला दिन होगा, कि जब लोग मेंटली ये रियलाइज़ करेंगे अब इससे आगे गुंजाइश नहीं है, फिर वो अपने प्रैक्टिसेस चेंज करेंगे, अपने हैबिट्स चेंज करेंगे और फिर डिलीवरी की तरफ आएंगे। तो हमने CMIT को, कोशिश हमारी है, क्योंकि मुझे भी बड़ी हैरत होती है कि CMIT के जो मेंबर अमूमन हम रखते हैं, तो मैं कभी कभी स्टाफ को कहता हूँ कि ये तो वही मेंबर है जो सेक्रेटरीज थे सारे, तो इन्हीं के खिलाफ तो उन्होंने कभी कभी कार्रवाई करनी है, तो वो कैसे करेंगे अपने खिलाफ कोई इंक्वायरी। तो CMIT जब तक एक इंडिपेंडेंट इदारा नहीं बनेगा विद इंडिपेंडेंट चेयरमैन, वो अपना काम नहीं कर सकता, वो फाइलें बना के बस बोरियों में भरता रहेगा। और वो काम आगे, जब हम भी आए थे तो पूरे स्टोर रूम भरा हुआ था CMIT की रिपोर्ट से, लेकिन सिस्टम हम जब तक नहीं लाएंगे, ठीक है मैं आकर CMIT को आज पुश कर रहा हूँ, हो सकता है अगला CM ना करे, बोले छोड़े जी पता नहीं क्या क्या है चीज़ें बाद में देख लेंगे, और बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट हैं। लेकिन हम अगर उसको इंडिपेंडेंट बनाते हैं, और इसी तरह एंटी करप्शन को, अब एंटी करप्शन का जो इदारा है इट्स बेसिकली कम्स अंडर द चीफ सेक्रेटरी एंड सेक्रेटरी SNJD इफ आई एम नॉट रॉन्ग, वो एक मैकेनिज्म है जो कि टोटल गवर्नमेंट इन्फ्लुएंस पे है, तो वो बड़े कम चांसेस हैं कि वो अपना काम कर सकेगा, क्योंकि इन्फ्लुएंस है, उनका भी कसूर नहीं है। वो एक इंक्वायरी करेंगे, चार आदमी आगे खड़े हो जाएंगे, सर अच्छा सर फिलहाल छोड़ दें, फिलहाल अच्छा थोड़ा डिले कर दें, अच्छा नहीं कर सकते तो ठीक है फिर ज़रा रिमार्क्स थोड़े हल्के डाल दें, अच्छा वो भी नहीं कर सकते, अच्छा पीनलाइजेशन सस्पेंशन से छोड़ के फिर थोड़ा छोटा मोटा वाला कर दें, वो भी अपने हर स्टेप को देखते हैं कि कौन सा इनके साथ करना है। इसी तरह आप जब तक अपने कमीशन रेट्स को एक्टिव नहीं करेंगे, मॉनिटरिंग योर स्कीम्स, PND के अंदर एक प्रोसेस ऑफ, ये बलूचिस्तान की हिस्ट्री में बल्कि पूरे पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफ़ा हुआ है कि हम वो PSDP बनाने जा रहे हैं जो फेडरल और दूसरे नंबर पे बलूचिस्तान है जो अपना बनाएगी, जो हमने अपना एक एक्ट मंजूर किया है पिछले साल बजट से, कि कोई भी स्कीम जब तक अप्रूव नहीं होगी PSDP का हिस्सा नहीं बनेगी। एक बात ज़रूर जहन में आप रखिएगा, आपकी जो फाइनेंशियल करप्शन पूरे सूबे की है उसका 75% शेयर इस PSDP से ही होता है, रोड बिल्डिंग स्कीम परचेज बनाना रिपेयर करना। तो यही अगर स्ट्रक्चर ठीक नहीं है तो बाकी आप कंटीजेंसी में क्या करप्शन पकड़ेंगे, तनख्वाह में क्या पकड़ेंगे, फ्यूल पकड़ेंगे जी, जैसे 2 लाख का फ्यूल ज़्यादा इस्तेमाल कर लिया किसी ने स्टेशनरी में कर लिया, तो मैं बेटा तो बड़ा सवाल होता है कि यहाँ आपको 4-5-10 लाख नज़र आ रहा है, यहाँ 5 अरब नज़र नहीं आ रहा। तो उस 5 अरब पे फोकस करें जिसकी अफादियत सूबे के लिए भी ज़्यादा होगी, लेकिन वहाँ इतने छोटे छोटे 2-3 लाख में हम फंसे हुए कि वहाँ कोई 500 केसेज हमने खड़े कर दिए और सारा टाइम वहीं जा रहा है। तो रादर बेटर है कि आप उसको छोड़ के यहाँ 10 केस पकड़ लें, वो खुद एग्जाम्पलरी बनेंगे। तो इस PSDP के अंदर जब तक कोई अप्रूव्ड स्कीम नहीं आएगी, मंजूर नहीं होगी, PDWP नहीं होगी, DSE नहीं होगी, कॉस्ट एक्चुअल नहीं बनेंगे, एज पर ग्राउंड नहीं बनेंगे, वो इसका हिस्सा नहीं बन सकती, और उसका फिर एक ओनर भी होगा। माजी में हमने देखा PSDP की स्कीम्स में ओनर ही नहीं है, 25% आपके स्कीम्स के ओनर कोई और होते थे, एजेंट्स होते थे,
और मैं और आप यहाँ बैठे हुए बताएं कि देखिए कितनी स्कीमें डलवानी है PSDP, हम डाल देते हैं आपके लिए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं इन 2 सालों में से ये ज़रूर कह सकता हूँ, 1% की बात नहीं करता मैं आपको, 1% का भी गैप, 1% की बात नहीं करता, लेकिन इससे ज़्यादा हमने किसी को इन्फ्लुएंस करने इस PSDP में नहीं दिया कि वो अपनी बोगस स्कीमें बना के डाले और उनको फच फ्रॉड करें। हाँ, आइडेंटिफिकेशन ऑफ स्कीम इज समथिंग एल्स, दैट्स अनदर स्टेप जिसकी तरफ हम आ रहे हैं, और उसमें मैं अप्रिशिएट करूँगा कोर्ट को भी किसी हद तक कि उन्होंने एक मॉरल प्रेशर हम पे पहले साल से रखा हुआ था, क्योंकि केस भी चल रहा था, तो हमने उसके अंदर स्टेप्स इंक्रीज़ किए। 150 अरब का थ्रो फॉरवर्ड हमने कम किया, 2000 स्कीमें फज फ्रॉड की थी हमने बाहर निकाली, प्रोसेसेस हमने डिफाइन किए, उन डिपार्टमेंट्स को पैसे दिए जिनको माजी में कभी पैसे मिलते ही नहीं थे, वेमेन डेवलपमेंट, IT, सोशल वेलफेयर एंड सो मेनी अदर प्रोग्राम्स। पहले सिर्फ होते थे CNW, इरीगेशन, 2-3 और डिपार्टमेंट हो गए, 70% आपका बजट ले जाते थे। सो इसी के साथ साथ गवर्नमेंट ने अपने कुछ स्टेप्स जो और भी लिए हैं, मैकेनिज्म जब तक आप चेंज नहीं करेंगे, सर्विस रूल्स अभी तक बहुत सारे डिपार्टमेंट्स के नहीं बने, आप लोगों को पता होगा, इनका हम किस अकाउंटेबिलिटी की बात करेंगे जब हमारे कुछ इदारों में सर्विस रूल ही नहीं बने हुए, 30-30, 40-40 साल पुराने अमेंडमेंट्स हैं, एक्ट्स हैं, बिल हैं, तो आप इन चीज़ों को विद टाइम जब तक इम्प्रूव नहीं करेंगे तो वो वादा जिसकी बात हम करप्शन करते हैं उसको हमेशा स्पेस मिलेगी। इस करप्शन ने आपकी सोसाइटी से उस वक्त बाहर निकलेगी जब आपने अपने सिस्टम्स के अंदर इसकी पेनिट्रेशन को कम से कम रखेंगे, ख़त्म नहीं कर सकते, कम करना, मिनिमाइज करना। कोविड का क्या, कोविड वॉज समथिंग यू कैनॉट फाइट बट यू कैन मिनिमाइज इट। वट इज़ क्वारंटीन आइसोलेशन, इट्स नॉट अ क्योर, आप टाइम गेन कर रहे हैं और उस टाइम गेन करने से डिजीज़ मर रही है। हमारा भी ऐसे ही है कि आप अपने जितने भी ऐसे ऐसे आपके लूप होल्स हैं, जितने भी ऐसे ओपन विंडोज़ हैं या ग्रे एरियाज़ हैं जिनको आप अपने लेजिस्लेशन से, एक्ट से, रूल्स से जब तक बंद नहीं करेंगे, ये ऑप्शंस बहुत खुले हैं और हम उनको कम करते जा रहे हैं हर डिपार्टमेंट में, चाहे वो हेल्थ का हो, एजुकेशन का हो, फाइनेंस का हो, PND का हो, बहुत सारी चीज़ों का हो, परफॉर्मेंस का हो। गेज करें आप परफॉर्मेंस, आप जैसे हम गेज करते हैं कमिश्नर को, आप किस तरह गेज करेंगे, लाइक हाउ इज ही परफॉर्मिंग, व्हाट आर द KPIs, क्या फैक्टर है कि आप बोलेंगे अच्छा होगा। अब तो अच्छा बुरा है ना कि जी मुझे जायद साहब अच्छे लगते हैं और फजील साहब अच्छे नहीं लगते, तो इनको नहीं होना चाहिए, नहीं, एक सिस्टम होना चाहिए। हम बना रहे हैं कि आपके बनाए हुए हमने कि 15 ऐसे क्राइटेरिया आपके होने चाहिए, कम से कम आप एक इंसान को उसकी शक्ल, उसके रंग, उसके नस्ल, उसके दीन, उसके ताल्लुक से ना उसको गेज करें किसी अफसर को। एक अफसर का गेज का मैकेनिज्म एक ही होना चाहिए, उसकी परफॉर्मेंस। इफ़ ही इज़ डूइंग इट ही शुड कंटिन्यू, इफ़ ही इज़ नॉट डूइंग इट ही शुड नॉट। क्या है, बड़ा सिंपल है। एक DC अपने तहसीलों में कितने दफ़ा जाता है, कितने अपने इदारों को देखता है, कितने अपने DSCs या बाकी DDWPs हैं उनको देखता है, कितने दफ़ा उसने अपने डिपार्टमेंटल प्रोग्रेस पर उनको आए हैं, कितने लोगों पर उसने एक्शन किया है, कितने उसने अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस एंड रेवेन्यू एक्ट के अंदर इम्प्रूवमेंट लाई है। ये ऐसे 10-15 चीज़ें बना दें और उसको बोल दें भर के खुद दे दें, DC के हों, AC के हों, कमिश्नर के हों, सेक्रेटरी के हों, सब के हों, गवर्नमेंट के हों, एंड इफ दे आर डूइंग इट गुड इनफ, एंड दे शुड बी अ रेशियो ऑल्सो। कुछ ऑफिसर्स हैं 80% अच्छा काम कर रहे हैं, 20 में मार खा गए, उस 20 की वजह से हम उसकी पूरी 80 को भूल जाते हैं। कुछ हैं जो सिर्फ 20 ठीक कर रहे हैं और 80 खराब कर रहे हैं, लेकिन उस 20 में वाहवा अपनी बड़ी दिखा रहे हैं, हम कहते हैं अच्छा ऑफिसर। सो आर डिसीजन शुड बी नॉट इरेशनल। आप इम्तिहान किस तरह पास करते हैं सब्जेक्ट्स के, एक सवाल पे तो आपका पेपर कोई पास नहीं कर सकता कि जी आपने इस सवाल का जवाब बड़ा अच्छा दिया तो आपको पूरे मार्क्स मिल गए, आप सब्जेक्ट क्लियर। नो, यू हैव डिफरेंट सब्जेक्ट्स एंड ईच आंसर यू हैव टू आंसर एटलीस्ट टू अ पोर्शन एंड देन यू विल पास अ सब्जेक्ट। व्हाई नॉट इन आर गवर्नेंस सिस्टम ऑल्सो, क्यों एक इंडिविजुअल को आप सिर्फ इसलिए बेस कर रहे हैं कि उस दिन किसी दिन उसने आपसे बदतमीजी कर ली, आपका कोई बात नहीं मान लिया, समथिंग लाइक दिस। तो हमारे पास वो KPIs होने चाहिए कि हम उसको ओवरऑल जजमेंट उस पर असेस करें और फिर डिसीजन लें कि अच्छा ऑफिसर है, बुरा ऑफिसर है, ठीक काम कर रहा है, गलत काम कर रहा है, रहना चाहिए, नहीं रहना चाहिए, देन इट विल बी अ गुड डिसीजन हाउ टू वर्क इट आउट। वी कैन टॉक फॉर लाइक आवर्स एंड आवर्स,
And if you all can sit, I can stand for another 2-3 hours. But I'm sure we all have commitments and other things. कहने का मकसद ये है कि सोसाइटी पाकिस्तान जिस हालत में है, यहाँ जब तक एक ओवरऑल कंसेंसस, एक ओवरऑल रिहैबिलिटेशन ऑफ द सिस्टम, बेटरमेंट ऑफ सिस्टम्स, सोसाइटी सर्विस, जस्टिस, पॉलिटिकल, ये सारी चीज़ों को बिठा के हम एड्रेस नहीं करेंगे, हम आइसोलेशन में ये ऑपरेशन नहीं कर सकते. आप जब भी किसी भी पेशेंट का भी इलाज करते हैं या उसकी सर्जरी करते हैं, आप 10 चीज़ों को जहन में रखते हैं. एक इंसान अगर हार्ट का पेशेंट है, डायलिसिस पे है, या उसको शुगर है, या उसको कोलेस्ट्रॉल है, या कोई और चीज़ है, तो वो जो सर्जन भी है वो 10 चीज़ें देख के फिर उसको सर्जरी करता है. कुछ आपने सर्जरीज देखी होंगी, बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन डॉक्टर कहते हैं नहीं, 6 दिन बाद करेंगे, क्योंकि इसकी बाकी चीज़ें स्टेबल नहीं हैं. तो हम भी एक ऐसे पेशेंट बन चुके हैं कि हमारे अंदर भी इंस्टेबिलिटी ऑफ मेनी थिंग्स इन्फिल्ट्रेट कर चुकी हैं. सो एक ऑपरेशन से ये मसला हल नहीं होगा. हो सकता है कि इसका बिल्कुल एक रुख अलग हो जाए. सो हमने सबसे पहले अपनी सोसाइटी के अंदर इंकरेजमेंट भी पैदा करनी है कि यस, वी आर डूइंग समथिंग फॉर यू थ्रू गवर्नेंस, एंड दैट गवर्नेंस हैज़ टू बी बेटर. हाउ? थ्रू अ पोलिटिकल सिस्टम. हाउ? अ बेटर पोलिटिकल सिस्टम. हाउ यू गेट अ बेटर पोलिटिकल सिस्टम? Your electoral system. Our electoral system is not like that. हमारा electoral system आज के दिन वो नहीं है जो ideal representative ला के बिठा सकता है, जो morals में सबसे high हो, जो ethics में सबसे high हो, जो qualification में सबसे high हो, जिसका know-how about the subject of governance या किसी भी subject के हवाले से बहुत high हो. हमारा electoral system वो नहीं है. हमारा electoral system है पैसे पे, जिस करप्शन की आप बात करते हैं. हमारा इलेक्टोरल सिस्टम है इन्फ्लुएंस पे. हमारा इलेक्टोरल सिस्टम है एथनिक ग्राउंड्स पे. हमारा इलेक्टोरल सिस्टम है ज़ात पे, कबाइल पे, ज़बान पे, इलाके पे. तो हाउ विल यू गेट परफॉर्मेंस? यू कैन नॉट. आप सारे मशरूबात डाल दें और आप बोलें जी अगले से गोश्त निकले, यहाँ से फिरनी लिख लें, और यहाँ से हो ही नहीं सकता. आपके इंग्रेडिएंट्स आर नॉट एक्चुअली व्हाट यू वांट. जब तक आपके इंग्रेडिएंट्स ठीक नहीं होंगे, आपका डिश सही नहीं बन सकता. सो हमारे इंग्रेडिएंट्स में बड़े प्रॉब्लम्स हैं. पॉलिटिकल भी हैं, सिस्टम में भी हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव भी हैं, एज ए नेशन भी हैं. और उनको जब तक हम बेहतर नहीं करेंगे. अब मैं आपको एक हल्की की मिसाल दूंगा कि वहाँ से एक आदमी को वोट इसीलिए नहीं मिला, वो कह रहे थे ये हमारे डिस्ट्रिक्ट का नहीं है. तो मैंने कहा तो आपने काम क्या करवाना है इसे? कहते हैं कहीं हमारे रोड बनाए, स्कीमें दे, स्कूल बनाए, अस्पताल बनाए. तो मैंने कहा क्या गारंटी है कि ये ठीक करेगा, वो बार वाला ठीक नहीं करेगा? हो सकता है वो ज़्यादा अच्छा करे. सो आर डिसीजंस आर बेस्ड, हम अपना नुकसान खुद करते हैं. माशाल्लाह ये कौम बड़ी डिफरेंट कौम है. मैंने कहा आप किसी अगले सूबे के बंदे को ला के अपना हेड बना दें, अगर वो आपका काम ठीक कर रहे हैं. लेकिन क्या वजह है कि जब आप इन सारे डिसीजंस में अपना अपना करते हैं, पोस्ट अपने को मिले, काउंसलर अपना बने, एमपी अपना बने. हालांकि बड़ी डिफरेंट मिसाल है, लेकिन मैं हर ऐसे प्रोग्राम में देता हूँ. डॉक्टर अपना क्यों नहीं? दर्जी आपका अपना क्यों नहीं? घर का फर्नीचर वाला अपना आप क्यों नहीं? फैक्ट्री चलाने वाला आपका अपना क्यों नहीं? अकाउंटेंट रखते हैं अपना क्यों नहीं? गार्ड अपना क्यों नहीं? या ऐसी बहुत सारी चीज़ें, वो आपके क्यों नहीं है? क्योंकि वहाँ आप स्मार्ट हैं. वहाँ आपको पता है कि आपने अगर अपने को रख दिया इसने तो तबाही कर देना है. इसको ना ज़मींदारी आती है, ना फैक्ट्री चलानी आती है, ना ट्रैक्टर चलाना आता है, ना दुकान चलाना आता है. है मेरा रिश्तेदार है या मेरा भाई है, लेकिन इस काम के लिए फिट नहीं है, क्योंकि यहाँ मेरा नुकसान करेगा. तो मैं वहाँ किसको लाता हूँ? या किसी ऐसे को लाओ जो काम आता हो. कुक चाहिए, अच्छा कुक चाहिए. ड्राइवर अच्छा चाहिए. आप रखें अपने रिश्तेदार को ड्राइवर. गाड़ी आपने नहीं ली है, 6 दफ़ा दिन में एक्सीडेंट करके लाएगा, आप हाथ जोड़ के बार कर देंगे उसको. फिर आप ढूंढेंगे कि बोले, कोई बोले कि सर ये अच्छा ड्राइवर है तो अच्छा, लेकिन सर ये फिलहाल लागू नहीं. नहीं भाई, अच्छा है तो लिया यार, उसको काम तो आता है कम से कम. तो हम अपने ये बड़े बड़े डिसीजंस क्यों ऐसे नहीं करते? पब्लिक सर्विस कमीशन में क्यों हमें अपने याद आ जाते हैं? टीचर में हमें क्यों याद आ जाते हैं? डॉक्टर में क्यों याद आ जाते हैं? पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव इवन. So we select, decide
ये हमारा जो आज फेट पूरे मुल्क का बना है, ये ऐसे नहीं बना है, हमारे माशाल्लाह एज ए नेशन हमने इसमें कॉन्ट्रीब्यूशन किए और हम सब ने किए, ये नहीं किसी एक इदारे ने किए, किसी एक शख्स ने किए, सब ने किए। बट इट्स हाई टाइम ये फार्मूला कामयाब नहीं है, ये आपको कहीं नहीं ले जाएगा, ये आपको मज़ीद डिस्ट्रक्शन की तरफ ले जाएगा, क्योंकि एक बहुत बड़ी कौम है हम और बड़ी एक जज्बाती कौम है, एक गरीब कौम है, लेस प्रिविलेज कौम है, तो हम ये सारी चीज़ों को रिस्क नहीं लेना चाहिए। सो इट्स हाई टाइम हम जब तक अपने नेशन में अपने माइंड सेट में चीज़ों की तब्दीली नहीं लाएंगे, मैं और आप ऐसे सेमिनार करते रहेंगे और इसी तरह तकारीर भी हमारी होती रहेंगी और चीज़ें वहीं की वहीं होंगी। सो वी शुड स्टार्ट चिपिंग इन एंड एंड में मैं इसको ये कंक्लूड करूँगा, इफ़ समथिंग इज़ हैपनिंग गुड इवन टू अ स्मॉल लेवल विच यू कैन कॉन्ट्रीब्यूट इट, शर्माए नहीं, करें ज़रूर। चाहे वो आपके दफ्तर के अंदर कोई बेहतरी हो, आपके एडमिनिस्ट्रेशन सेटअप में हो या किसी में भी हो, सो हमें ये एफर्ट बार बार डालना चाहिए कि हमने चीज़ों को, चाहे छोटे लेवल पे हो या बड़े लेवल पे हो, कुछ ना कुछ बेहतर करना है, ताकि हम पिछलों को जब कोई जिम्मेदारी जाएँ तो ये सेटिस्फेक्शन हो कि मैं कुछ बेहतर दे के गया हूँ, अब उसको और मज़ीद आगे बेहतर करें। मैं आप सबका बहुत मशकूर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, क्योंकि हमारी जिम्मेदारियाँ इस कमरे में हम सब आप बैठे हैं, हम सबको अल्लाह ताला ने इख्तियार भी दिया है और हम इसमें अपनी पूरी कोशिश करें और अपने मुल्क के लिए, अपने सूबे के लिए, यहाँ के लोगों के लिए चीज़ों को बेहतर करके जाएँ। बहुत बहुत शुक्रिया।